हेलो बच्चों, आज हम करेंगे पाठ एक आया बसंत। आया बसंत, आया बसंत, छाई जग में शोभा अनंत। सरसों खेतों में उठी फूल, बौरे आमों में उठी झूल। बेलों में फूले नए फूल, पल में पतझड़ का हुआ अंत। आया बसंत, आया बसंत। कवि कहते हैं कि बसंत ऋतु आ गई है और चारों तरफ पूरे संसार में हरियाली ही हरियाली छाई हुई है। सरसों के जो खेत हैं उसमें फूल आ गए हैं। जो पीले रंग के सरसों के फूल होते हैं ना, वो पूरे सरसों के खेतों में फूल आ गए हैं। और आम के पेड़ों में बौरे भी आ गई हैं। और जो फूलों के बेल हैं उनमें नए नए फूल खिले हैं। और पतझड़ का जो मौसम था, उस मौसम में हमारे जो वृक्ष होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, उनके फूल झड़ जाते हैं। और बसंत ऋतु के आते ही उसमें नए फूल आते हैं। तो कवि अपनी कविता के माध्यम से हमें इन्हीं सारी बातों को बता रहे हैं। आया बसंत, छाई जग में शोभा अनंत। सरसों खेतों में उठी फूल, बौरे आमों में उठी झूल। बेलों में फूले नए फूल, पल में पतझड़ का हुआ अंत। आया बसंत, आया बसंत। अब आगे कवि क्या कहते हैं? लेकर सुगंध बह रही पवन, हरियाली छाई है वन वन। सुंदर लगता घर आंगन, है आज मधुर सब दिगंगत। आया बसंत, आया बसंत। कवि कहते हैं कि जो हवा बह रही है उसमें भी बहुत अच्छी सुगंध है। क्यों? क्योंकि फूल खिले हुए हैं नए बगीचे में और उनकी खुशबू जो है वो चारों तरफ हवा में फैल रही है। हरियाली छाई है वन वन। मतलब कवि कहते हैं कि वन में पेड़ पौधों में नई पत्ते आ गए हैं। जो पूरा वन जो है वो हरियाली, हरा हरा दिख रहा है। चारों तरफ हरियाली ही हरियाली है। सुंदर लगता है घर आंगन। कवि कहते हैं कि घर आंगन में जो हमारे पेड़ पौधे लगाकर हमने रखे हैं उनमें भी तो नए पत्तियां आ गई हैं और फूल भी खिले हैं, जिससे घर आंगन तो बहुत सुंदर लग रहा है। आया बसंत, आया बसंत। इस बसंत ऋतु में सारे जगह हरियाली हरियाली और हवा में खुशबू फैली हुई है। अब आगे क्या कहते हैं कवि, चलिए बताती हूं मैं। भौरे गाते हैं नया गान, कोकिला छेड़ती कुहूतान। है सब जीवों के सुखी प्राण, इस सुख का हो अब नहीं अंत। आया बसंत, आया बसंत। कवि कहते हैं कि जो भौरे हैं वो नया गान गा रहे हैं और कोकिला जो है वो नए तान छेड़ रही है। कोकिला मतलब जो कोयल है, उसकी वो भी जो तान छेड़ रही है वो भी बड़े नए हैं। क्यों? क्योंकि वो भी हरियाली देखकर बहुत खुश है। ये सब जीवों के सुखी प्राण है, सब जीवों के सुखी प्राण। कवि कहते हैं सारे जीव जंतु जितने भी है ना बहुत खुश है इस बसंत ऋतु में। और ये जो उनकी खुशी है इसका कभी अंत नहीं होना चाहिए। तो इसलिए कवि बोल रहे हैं कि बसंत ऋतु में जैसे सारे पेड़ पौधे, पशु पक्षी सारे खुश हैं, वैसी हमें इनकी खुशियां हमेशा बनी रहे। तो इस कविता के कवि हैं सोहनलाल द्विवेदी। इन्होंने बहुत अच्छी कविता लिखी है और मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोगों को ये कविता बहुत पसंद आई होगी और आप लोगों ने इसके अर्थ अच्छी तरह से समझ लिए होंगे। तो आप, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे जरूर लाइक करना बच्चों, और शेयर करना। और हाँ, सब्सक्राइब भी कर लेना ताकि मैं जो भी नई वीडियो आपको लाऊं वो पहले आपको मिले और आपको जानकारी भी मिले। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों।